जनाब, ये रावलपिंडी का राजा बाजार है, जिसे अभी कल तक जदीद बनाने, संवारने और यूरोपियन तर्ज का बाजार बनाने की बातें हो रही थी। लाइट्स लगी, सड़कें बनी, फुटपाथ बने, तारे जेरे जमीन गई और सफाई और सीवरेज के निजाम को बेहतर करने के दावे हुए और फिर बारिश हुई और राजा बाजार ने कहा, जनाब यूरोप बाद में बना लीजिएगा, पहले मुझे तालाब बना लें। जो बाजार जदीद शहरी मंसूबा बंदी की मिसाल बनना था, वहाँ बारिश का पानी इस तरह खड़ा हुआ कि बंदा दुकान ढूंढने की बजाय कश्ती ढूंढने निकल पड़ा। सोशल मीडिया पर लोगों ने सवाल खड़ा कर दिया कि बाजार की शक्ल तो बदल गई, लेकिन पानी की जो सीवरेज का निजाम था वो ही मुअस्सर निजाम नहीं मिल सका, तो ये सारी खूबसूरती किस काम के लिए। और सबसे अहम बात, ये कोई आम बाजार नहीं है, ये रावलपिंडी का दिल राजा बाजार है। और हमारी हुकूमत, पंजाब हुकूमत खुद कह चुकी है कि इस मंसूबे का मकसद सिर्फ सफाई सुथराई नहीं, बल्कि सैनिटेशन और शहरियों के मसाइल का मुस्तकिल हल तलाश करना भी है। तो फिर एक सवाल बनता है कि बारिश आई और वो मुस्तकिल हल कहाँ गया। यहाँ एक बात हुकूमत से जरूर पूछनी चाहिए कि अगर आपने बाजार को यूरोप के तर्ज पर बनाना था तो क्या यूरोप में बारिश नहीं होती? हाँ, यूरोप में बारिश भी होती है, तस्वीरें भी अच्छी आती हैं और हमारे यहाँ पानी भी साथ आता है। सोशल मीडिया पर इस सारी सूरत हाल का लोगों ने खूब मजाक उड़ाया और हुकूमत को आड़े हाथों लिया। किसी ने लिखा कि राजा बाजार में हुकूमत की कारकर्दगी बेनकाब हो गई, और किसी ने तंज किया कि सुथरा पंजाब कहाँ गया, और किसी ने तो ये तक लिख दिया कि मॉडल बाजार को देखकर ये लग रहा है कि मॉडल तो बन गया है, शायद हमारी हुकूमत पानी का मॉडल बनाना भूल गई है। यही तो मसला है, हम अक्सर मंसूबे पहले बनाते हैं, तस्वीर पहले बनाते हैं और मंसूबे का इम्तिहान बाद में होता है, और राजा बाजार का इम्तिहान बारिश ने ले लिया है और नतीजा आपके सामने खुलकर सामने आ गया है। क्या बाजार खूबसूरत है? जी हाँ, खूबसूरत है। जदीद है? शायद जदीद भी है। क्या बाजार यूरोपियन तर्ज का है? दावा तो यही किया गया था कि बाजार को यूरोपियन तर्ज का बाजार बनाया जाएगा, लेकिन बारिश में इस बाजार में कारकर्दगी कैसी रही? बारिश में तो कारकर्दगी पानी की सूरत में बहती हुई नजर आई हमें। और आखिर में एक ही बात है कि ऊंची दुकान फीका पकवान। अगर करोड़ों रुपए लगाकर ऐसा बाजार बनाना है जिसमें दुकानदार बारिश के पानी से सामान बचाने की बजाय पानी से मुकाबला कर रहे हों, तो फिर जनाब अवाम को खूबसूरत बाजार नहीं चाहिए। अवाम को ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए जो बारिश के पानी में खड़ा रहे, क्योंकि राजा बाजार को सिर्फ खूबसूरत ही नहीं बनाना था, इसे काबिले इस्तेमाल भी बनाना था। यहाँ पर मैं एक सवाल छोड़े जा रहा हूँ, क्या अगली बारिश से पहले राजा बाजार एक बार फिर डूबेगा या हुकूमत कोई एहतियाती तदाबीर अख्तियार करेगी?